हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। डीएसएसबी के वेरियस पोस्ट पे एग्जामिनेशन चल रहे हैं और आने वाले समय में बहुत सारे पेपर होने वाले हैं, इसलिए अच्छे से तैयारी कीजिए आप। मैं आपके सामने एक नोटिफिकेशन लेकर आया हूँ। जो हम लोग बात करने वाले हैं आज टाइपिंग के बारे में, कि मुझे बहुत सारे लोग मुझे मैसेज कर रहे थे कि मुझे बताइए कि क्या ऐसा बात सही है कि अगर ज़्यादा गलती कर देंगे तो हमारे स्पीड को कम कर दिया जाएगा। कुछ लोग मुझसे पूछ रहे थे कि हिंदी के टाइपिंग के बारे में बताइए, कृति देव लैंग्वेज के बारे में बताइए, ऐसे ऐसे बात पूछ रहे थे। साथ में आपको ग्रेड 2 के बारे में बात कर लेंगे, पेपर 2 में क्या होने वाला है, क्या डिस्क्रिप्टिव होगा, कितने नंबर के पेपर होंगे, 3 घंटे के होंगे कि 4 घंटे के होंगे। और साथ साथ ये भी बात कर लेंगे पेपर 1 में पेपर 2 में क्या पूछेंगे अगर आप मेंस देने जाएंगे तो। साथ साथ देख लेते हैं सबसे पहले हम लोग पहले एलडीसी और ग्रेड 4 के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए, अगर आप जो लिमिट दी गई है मिस्टेक की, अगर मिस्टेक से एक्सटेंड कर देंगे आप, मान लीजिए 14 गलती दी गई हुई है, वहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर 15 गलती कर दिए, आप टाइपिंग करना स्टार्ट कर दिए हैं, मान लीजिए एग्जामिनेशन में बैठ चुके हैं, 3 मिनट बीत चुका है, आप अपना स्पीड को कंटिन्यू करके बराबर करके रखे हुए हैं, 35 का स्पीड चल रही है आपकी, लेकिन आपका गलती जो है 15 हो गया, तो वहाँ पर क्या होगा। तो वहाँ पर ये होगा कि आपका स्पीड जो है 35 से 1 कम हो जाएगा। मान लीजिए 16 आपने गलती कर दिया, 14 अलाउ था, तो आपका स्पीड जो है 35 से 2 कम हो जाएगा। जितना भी आपने स्पीड बना रखा है उससे आपका 2 कम हो जाएगा, ऑटोमेटिक अपने वो कम ले लेगा। ठीक है, ऐसा बहुत बार देखा जाता है। आपको प्रैक्टिस नहीं है, अगर आप वहाँ एग्जामिनेशन में गए हुए हैं, टाइपिंग की स्पीड जो होती है वो धीरे धीरे स्लो होने लगती है, हाथ कांपने लगता है। कारण क्या है, जो आसपास में जो टाइपिंग करते हैं उनकी आवाज़ जो आती है कानों में, वो अजीब सी लगती है, क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लगता है। जब टाइपिंग स्टार्ट होता है तो जो आवाज़ होता है, जो हल्का से एक आवाज़ आता है टाइपिंग करते समय, तो वो आवाज़ बहुत ज़्यादा वहाँ होता है, शांति होती है। उसके कारण इंसान को वहाँ प्रेशर होने लगता है, सही से तैयारी होती नहीं है। इस तरह की जो कंपटीशन में जाकर हम टाइपिंग करें। और साथ ही साथ ये भी देखने को मिला है 2 साल से कि थोड़ा सा लेवल उन्होंने टाइपिंग का बढ़ा दिया है, वहाँ सिंबल देना शुरू कर दिया है, क्वेश्चन मार्क दे दिए हैं, मतलब बहुत सारे ऐसे साइन आते हैं वो सब उसमें घुसाना शुरू कर दिया है टाइपिंग में। इस कारण टाइपिंग में थोड़ा सा लेवल स्टैंडर्ड कर दिया है उन्होंने। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग मुझसे मैसेज कर रहे थे कि थोड़ा बताइए मुझे, तो मैं आपको बता दे रहा हूँ कि देखिए, जैसे एग्जामिनेशन जो स्टार्ट होगा तो आपको एक कह दिया जाएगा कि 10 मिनट का टाइपिंग होगा, उसमें आपको टाइपिंग करना है इतना 35 का स्पीड पे 9000 वर्ड्स के बाद टाइपिंग करना है। फिर आपको ये भी कह दिया जाएगा कि मैं जैसे कहूँगा स्टार्ट तो स्टार्ट कर देना है, जैसे कहूँगा स्टॉप तो स्टॉप कर देना है। और से देखिए, मैं नोटिफिकेशन जो लेकर आया हूँ आपके सामने, यहाँ पर भी डिटेल लिखा हुआ है कि जैसे जैसे कहा जाएगा वैसे वैसे कर देना है। जैसे आपको कहा जाएगा स्टार्ट टाइपिंग तो स्टार्ट टाइपिंग कर देना है, जैसे कहा जाएगा स्टॉप टाइपिंग तो स्टॉप टाइपिंग कर देना है। उसके सामने उसके बाद एक भी आपको बटन नहीं दबाना है, उसमें लिखा हुआ है स्ट्रिक्टली, और आपको फॉलो भी करना है। 10 मिनट का टाइम दिया जाता है एग्जामिनेशन में। अगर आपने गलती ज़्यादा कर दिया, जितना लिमिट दिया गया है, आपका ऑटोमेटिक स्पीड कम हो जाएगा। स्पीड मान लीजिए आप 36 रखे हैं, आपका 4 गलती हो गया, ऑटोमेटिक स्पीड कम हो जाएगा और आपका उससे डिडक्ट हो जाएगा। मान लीजिए 35 लिमिट है, यहाँ लिखा भी है कि 35 होना चाहिए, तो आप ऑटोमेटिक डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। इसलिए आपको ये देखना होगा कि टाइपिंग के साथ साथ स्पीड आ तो रही है ठीक है, लेकिन मेरा जो एक्यूरेसी है वो गलत नहीं हो, मतलब मैं ज़्यादा गलती नहीं करूँ। क्योंकि वहाँ पर यही देखने को मिलता है, ज़्यादातर बच्चे मिस्टेक करके आ जाते हैं और उनका स्पीड कम हो जाता है, स्पीड कम कर देते हैं जानबूझकर। वो स्पीड कम करने के कारण आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो आपको ये ध्यान रखना होगा। साथ में ये भी बता दूं मैं आपको, अभी जो रिजल्ट के बारे में लोग मुझसे पूछ रहे हैं रिजल्ट कब आएगा, तो देखिए, अगर सही सब कुछ सही रहा तो दिसंबर के लास्ट तक रिजल्ट आ जाना चाहिए, या जनवरी के शुरुआती महीने शुरुआती सप्ताह में आ जाना चाहिए। अगर सब कुछ सही रहा तो ऐसा अनुमान है कि ऐसा होना चाहिए। साथ साथ में ये भी बता दूं मैं कि देखिए, अभी तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया हुआ है। ये जो आपको मैं दिखा रहा हूँ, नोटिस दिखा रहा हूँ जनरल इंस्ट्रक्शन के बारे में, वो अभी तक नहीं आया हुआ है। 1/17/2017 का, ये पुराने वाले 1/17/2017 के, मतलब ये 156/14 का एलडीसी का नोटिफिकेशन आया हुआ था। निजाम के पहले आते हैं, वो ये रूल फॉलो करने हैं, ऐसे ऐसे बताए जाते हैं क्या नहीं करना है, क्या करना है। तो मैं आपके सामने लेकर आ गया हूँ, आपको अच्छी तरह से पता होना चाहिए। अब देख लेते हैं थोड़ा हिंदी टाइपिंग के बारे में, जो कह रहे थे कि ये कृति देव क्या है। तो देखिए, जो ये हमारा जो देवनागरी लिपि है उसी से रिलेटेड है, ये भी सेम टू सेम वही है। अगर आपको दिक्कत होता है तो आप नेट पर सर्च कर सकते हैं, और साथ साथ भी पता कर सकते हैं कि ये कृति देव लैंग्वेज क्या है। देखिए, सेम लैंग्वेज है जो हम लोग टाइपिंग करते हैं, वही लैंग्वेज है हिंदी में। बहुत लोग मुझसे मैसेज करके पूछ रहे थे कि इसके बारे में बताइए, तो मैं बता रहा हूँ कि सेम लैंग्वेज है और इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप जो टाइपिंग कर रहे हैं टाइपिंग कीजिए। साथ साथ ये भी बता दूँ मैं कि आप कहीं जो टाइपिंग करने जाते हैं तो वहाँ पर आप अच्छी तरीके से सीखते तो होंगे, मुझे पता है, टाइम देते होंगे, लेकिन साथ साथ घर पर भी आइए तो आप 1 घंटा 2 घंटा टाइम दिया कीजिए। अगर आपको लगता है कि पेपर आप क्वालिफाई कर रहे हैं, अच्छे स्कोर नंबर ला रहे हैं, या कट ऑफ के आप अंदर में आ रहे हैं, तो ये मैं आपको बता दिया। साथ साथ ये भी बोल दूं, कुछ लोग मुझसे बता रहे थे कि
आने वाले पेपर के बारे में बता दीजिए। तो देखिए पेपर जो अभी होने वाले हैं उसके बारे में तो अभी कुछ नहीं आया हुआ है डिटेल, लेकिन आरटीआई डाला गया है, एक मित्र ने मेरे डाला है आरटीआई। तो अगर 1-2 दिन में आरटीआई का रिप्लाई आता है कि आने वाले समय में कौन कौन से वैकेंसी आने वाली है ग्रेड 4 में और एलडीसी में, तो मैं आपको जरूर रिप्लाई करूँगा। 2-3 दिन के अंदर मैं आरटीआई का रिस्पांस आएगा तो मैं आपको जरूर डालूंगा। अब थोड़ा देख लेते हैं हम लोग, थोड़ा एलडीसी के तो हो गया, ग्रेड 4 हो गए। अब डास ग्रेड 2 के बारे में जो मुझसे कह रहे थे कल से कि उसके बारे में बता दीजिए आप। तो देखिए मैं आपके सामने नोटिस एक लाया हूँ, पूरा नोटिस, वहाँ हम लोग देख लेते हैं कि नोटिस में क्या क्या दिया हुआ है। तो ये एक एग्जामिनेशन शेड्यूल है कि कैसे कैसे एग्जामिनेशन होता है। तो आप ऊपर देख रहे होंगे यहाँ पर एग्जामिनेशन शेड्यूल में एलडीसी के बारे में कहा गया है कि क्या क्या उनमें सिलेबस है, क्या क्या लेवल है। लेवल देख लीजिए आप, लेवल तो आपको पता ही होगा। पहला टायर 1 होता है, टायर 1 में आपको 200 नंबर के पेपर रहते हैं, आपको क्वालिफाई करना होता है, कट ऑफ एक निकलता है। टायर 2 में क्या होता है तो आपको पता ही होता है, टायर 2 में सिर्फ टाइपिंग करवाए थे और कुछ नहीं करवाए थे। यहाँ पर लिखा हुआ है डिस्क्रिप्टिव नहीं होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है डिस्क्रिप्टिव नहीं होगा। एलडीसी में ग्रेड 4 में सब डिस्क्रिप्टिव नहीं होता है, ठीक है। लेकिन हम बात कर लेते हैं मेन जो हम लोग जिस बारे में बात करने वाले हैं, जो हम लोग बात कर रहे हैं डास ग्रेड 2 के बारे में। तो डास ग्रेड 2 का जो पेपर का रिजल्ट आया हुआ है उसमें 1216 लोग पास किए हैं। तो वो लोग मुझसे, कुछ लोग बच्चे मुझे मैसेज कर रहे थे कि बताना होगा आपको कि क्या होगा टायर 2 में। तो देखिए 3 घंटे का पेपर होगा। 3 घंटे के पेपर में 200 क्वेश्चन रहेंगे। 200 क्वेश्चन में 200 क्वेश्चन मतलब रहेंगे वहाँ पर आपको, और साथ साथ आपको पार्ट 1 में ये रहेंगे, पार्ट 2 में आपको डिस्क्रिप्टिव रहेगा साथ ही में, ठीक है। पार्ट 2 में डिस्क्रिप्टिव रहेगा। पार्ट 2 में डिस्क्रिप्टिव क्या क्या रहेगा तो यहाँ देखिए डिटेल दिया हुआ है। पार्ट 1 पहले देख लेते हैं हम लोग। तो पार्ट 1 में पहले रहेगा रीजनिंग, दूसरे में रहेगा मैथ्स, साथ में रहेगा करंट अफेयर्स। करंट अफेयर में बता दिया गया है क्या क्या रहेगा अंदर में। तो उसमें कहा गया है कि हमारा जो जनरल अवेयरनेस होता है, हिस्ट्री होता है, वो रहेगा, साथ साथ ज्योग्राफी रहेगा, साथ साथ इकोनॉमिक ऑफ दिल्ली रहेगा, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ गवर्नेंस ऑफ एनसीटी ऑफ दिल्ली ये रहेगा। इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा। जो सभी जो है 4 सेक्शन है, 50-50 क्वेश्चन रहेंगे, ऐसा उन्होंने लिखा हुआ है, ठीक है। 50-50 क्वेश्चन रहेंगे, 4 सेक्शन से 200 क्वेश्चन हो गए। फिर पार्ट 1 में ये रहेगा, पहला पेपर ये हो जाएगा। फिर पार्ट 2 में बताया गया है आपका डिस्क्रिप्टिव होगा। डिस्क्रिप्टिव में क्या होगा तो ऐसे होगा। फिर इसमें लिखा हुआ है कि आपका लेटर राइटिंग होगा। तो ऐसे जो होगा इंग्लिश में होगा 50 नंबर का। फिर लेटर राइटिंग जो होगा वो भी इंग्लिश में होगा 25 नंबर का। तो कुल मिला के जो बनेगा पेपर 2 जो बनेगा 275 का बनेगा, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया टायर 2 में क्या क्या होगा। अगर आपने टायर 1 क्लियर कर रखा है तो आप टायर 2 में कैसे कैसे तैयारी कर रहे होंगे, होप सो अच्छे तैयारी कर रहे होंगे। तो ये मैंने आपको अच्छी तरीके से जानकारी दे दिया। साथ साथ मैं भी बता दूं कि अब तो पेपर तो हो चुके हैं बहुत सारे, डास के जितने भी, अब बहुत सारे लोग फ्री होंगे, तो अच्छे से तैयारी करते रहिए। और आने वाले समय में पेपर आने वाले हैं बहुत सारे। डास ग्रेड 2 के फॉर्म फिर से फिलअप होंगे, मुझे लगता है डास ग्रेड 4 के वैकेंसी आएंगी नवंबर-दिसंबर में। मुझसे जो मैसेज करके पूछ रहे थे उनको बता रहा हूँ मैं। और साथ साथ एलडीसी की वैकेंसी आएंगी। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको बता दिया हूँ कि जो मैंने पीडीएफ प्रोवाइड करके रखा है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अभी हाल ही में स्टेनोग्राफर का एग्जामिनेशन स्टार्ट हो चुके हैं। 10 तारीख को पेपर, 10 तारीख को एग्जामिनेशन होने वाला है। बहुत लोग मुझसे पूछ रहे थे कि कब एडमिट कार्ड आएगा, हमारा एडमिट कार्ड नहीं आया। तो देखिए वेट कर लीजिए, एडमिट कार्ड आएगा। मुझे उम्मीद है कि आज शाम तक या कल सुबह तक एडमिट कार्ड आपका आ जाएगा, टेंशन नहीं लीजिए। और जिन्हें नहीं पता मैं बता दूं कि मैंने डास ग्रेड 2 का, डास ग्रेड 4 का और साथ साथ एलडीसी का, स्टेनोग्राफर का, सारे के एग्जामिनेशन जो पेपर हुए थे प्रीवियस मंथ में, प्रीवियस ईयर में, सबका मैंने पीडीएफ बना के डिस्क्रिप्शन में दे दिया। आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। चाहे मेडिकल क्लर्क हो, चाहे आप असिस्टेंट टीचर हो, चाहे आप दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का जो अभी क्लर्क की वैकेंसी आई हुई है उसका भी मैंने पीडीएफ बना के नीचे दे दिया है। आप वहाँ से जाकर प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन हैं, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।